Hello everyone, this is Narendra Kumar and I welcome you all at the Chandigarh Career Group. So guys, basically I am spelling their name, this is Chandigarh Career Group. So okay. So this is your first question, and that is who has appointed as head of the United Nations Capital Development Fund? Right? And your options are Satishwar Balakrishnan, B is Preeti Sinha, C is Mark Ristosella, and the D is Michael Bloomberg. So the right answer is the option B, that is Preeti Sinha. Okay, so Preeti Sinha has been appointed as a head of the United Nations Capital Development Fund. As far as the head position is concerned in the United Nations Capital Development Fund, the executive secretary, right? Executive secretary is the highest post, okay, of the United Nations Capital Development Fund. And when it came into the picture, it came into the picture in the year 1966, okay, 1966, and it works under the United Nations. It works under the United Nations Development Program, right? You just need to remember this thing, Development Program. Okay. And what is the function of the United Nations Capital Development Fund? So basically, ये जो organisation है, ये काम करती है, जो developing countries होती हैं, right? जो developing countries होती हैं और non जो least developing country है, ठीक है? Least developing countries है, इनकी economies को boost करने के लिए जो है, जो organisation concerned है, वो है United Nations Capital Development Fund, right? Least developing nation, right? Okay. Least developing nations. Okay, so the right answer is the option B. Now moving to the next question. Question number two. Recently, Naman Ocha, right? Naman Ocha announced his retirement. He is related to which sport, right? And your options are football, B is hockey, C is cricket, and the D is tennis. So the right answer is the option C, that is cricket. Okay. तो क्रिकेट में बेसिकली रिसेंट डेवलपमेंट क्या हुई, यू मस्ट हैव हियर द नेम ईशांत शर्मा, राइट? ही बिकम द थर्ड इंडियन पेसर टू गेट 300 टेस्ट विकेट्स, राइट? व्हाट अबाउट ऋषभ पंत, राइट? ऋषभ पंत बेसिकली ही हैज वन इनॉग्रल प्लेयर ऑफ द मंथ अवार्ड. यू जस्ट नीड टू रिमेंबर दिस थिंग, प्लेयर ऑफ द मंथ अवार्ड. लेकिन अब ये जो है प्लेयर ऑफ द मंथ अवार्ड रिसेंटली जो है फ्रॉम द जैन 2021 से आईसीसी ने स्टार्ट किया है, अब ये हर मंथ आएगा. सो यू आर नॉट सपोज टू रिमेंबर, ठीक है, कि जो हर मंथ कौन जीत रहा है. जो फर्स्ट है, दिस इज इम्पॉर्टेंट फॉर योर एग्जामिनेशन, द आंसर इज ऋषभ पंत. इसका आपने याद नाम याद रखना है, ओके. उसके बाद जो है एक है मर ह्यूज. बेसिकली इनको क्या किया गया है, इनको इंडक्ट किया गया है. किसमें इंडक्ट किया गया है? ऑस्ट्रेलियन हॉल ऑफ फेम में, राइट? हॉल ऑफ फेम में. तो ये आपको जो है चीजें क्या करनी है, याद रखनी है. नाउ मूविंग टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, दैट इज क्वेश्चन नंबर 3. विच ऑफ द फॉलोइंग नेशन ओवरटेक्स यूनाइटेड स्टेट्स एज द लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर ऑफ द यूरोपियन यूनियन? सो द राइट आंसर इज ऑप्शन ए इज जापान, ऑप्शन बी इज इंडिया, सी इज चाइना, एंड द डी इज ब्राजील. सो द राइट आंसर इज द ऑप्शन सी, दैट इज China. Now moving to the next question. Question number 4. Recently, sprinter Hima Das has been appointed as the deputy superintendent of police DSP, right? By which of the following state? And your options are A is Assam, B is Manipur, C is Mizoram, and the D is Tripura. So the right answer is the option A. Okay. Is the option A. Okay, so basically she is known by the name Dhing Express, right? Dhing Express. और ये आपको याद रखना है. यदि हम बात करते हैं आसाम की, तो आपने दीपोर भील का नाम सुना होगा, राइट?
तो बेसिकली इट इज द ओनली रामसर साइट जो कि आपको कहाँ पे देखने को मिलेगी, आसाम के अंदर देखने को मिलेगी मिलेगी। यदि मणिपुर की हम बात करते हैं तो लोकतक लेक, लोकतक लेक, और ये लोकतक लेक जो है ये मॉन्ट्रैक्स रिकॉर्ड में भी जो है इसका नाम आता है। अब मॉन्ट्रैक्स रिकॉर्ड क्या है, फॉर दैट आपका एनवायरमेंट वाला पोर्शन अच्छे से कवर होना चाहिए, राइट। उसके बाद मिजोरम के अंदर कोई रामसर साइट है नहीं है, लेकिन आपने रुद्र सागर जो लेक है उसके बारे में सुना होगा, रुद्र सागर लेक के बारे में सुना होगा, राइट। ये जो रुद्र सागर लेक है ये कहाँ पे है, ये त्रिपुरा के अंदर है, राइट। अब जो है हम बात करते हैं आसाम की नेशनल पार्क की, यदि हम नेशनल पार्क की बात करते हैं तो आपको मानस देखने को मिल जाएगा, आपको औरांग देखने को मिल जाएगा, नामेरी देखने को मिल जाएगा, नामेरी के बाद में आपको ठीक है काजीरंगा देखने को मिल जाएगा, काजीरंगा, काजीरंगा के बाद जो है आपको जो है दिहांग पटकाई देखने को मिल जाएगा, दिहांग पटकाई देखने को मिल जाएगा। उसके बाद जो है कौन सा देखने को मिलेगा आपको, दिब्रू साइकोवा, दिब्रू साइकोवा भी आपको देखने को मिलेगा। जो दिब्रू साइकोवा है ये कौन सी रिवर के ऊपर है, ये लोहित रिवर के ऊपर आपको देखने को मिलेगा, लोहित रिवर के ऊपर। और मानस में आपको कौन सा है, ये मानस रिवर के ऊपर देखने को मिलेगा, मानस रिवर के ऊपर देखने को मिलेगा। और इसमें जो है एक बर्ड पाया जाता है जिसका नाम है बंगाल फ्लोरिकन, ये आपको याद रखना है। और मानस और औरांग जो नेशनल पार्क है इनमें आपको कौन सा जो है जीव देखने को मिलता है, वो है पिग्मी हॉक, राइट, पिग्मी हॉक, ये आपको याद रखना है, राइट। यदि हम बात करते हैं काजीरंगा की तो ये ब्रह्मपुत्रा रिवर के ऊपर है, राइट, ब्रह्मपुत्र के रिवर के ऊपर है। और यहाँ पे जो है हाईएस्ट पॉपुलेशन ऑफ वन हॉर राइनो पाई जाती है, और साथ में यहाँ पे क्या मिलते हैं, स्वैम्प डियर भी मिलते हैं, ओके। तो यदि हम बात करते हैं इसकी मणिपुर में, तो मणिपुर में हमें दो नेशनल पार्क देखने को मिल जाएंगे, एक हो गया कैबुल लैमजाओ, राइट, कैबुल लैमजाओ, राइट। दूसरा कौन सा है, दूसरा है जो दूसरा है वो है फैंगपुई, राइट, फैंग पुई। लेकिन इससे पहले जो है आप ये देखो, जस्ट वेट अ मिनट, आप ये देखो कि यहाँ पे जो है टाइगर रिजर्व कौन कौन से होंगे, टाइगर रिजर्व, राइट, टाइगर रिजर्व कौन कौन से होंगे, तो मानस होगा, औरांग होगा, नामेरी होगा और काजीरंगा होगा। ये चार टाइगर रिजर्व आपको कहाँ पे देखने को मिलेंगे, आसाम के अंदर देखने को मिलेंगे। और जो है नेशनल पार्क कौन कौन से हैं, कहाँ पे, मणिपुर के अंदर कैबुल लैमजाओ और फैंगपुई, राइट। यदि हम मिजोरम की बात करते हैं तो आपको कौन से जो है आपको मुरलिन जो है, ठीक है, मुरलिन नेशनल पार्क आपको यहीं पर देखने को मिलेगा, मुरलिन नेशनल पार्क। उसके बाद जो है आपको जो है कौन सा नेशनल पार्क देखने को मिलेगा, राइट, जो है आपको यहाँ पे फैंगपुई देखने को मिलेगा, फैंगपुई देखने को मिलेगा। और यहाँ पे जो है क्या देखने को मिलेगा, सिरोही देखने को मिलेगा, राइट। सिरोही किसका पार्ट है, मणिपुर का है, और मिजोरम का क्या है, फैंगपुई है, राइट, ये याद रखना, ठीक है, आई एम सॉरी फॉर दैट, राइट, ये पॉइंट याद रखना। और उसके बाद जो है यहाँ पे त्रिपुरा के अंदर दो नेशनल पार्क देखने को मिलेंगे, एक हो गया क्लाउडी ट्रैपर, क्लाउडी लैपर, उसके बाद कौन सा है, उसके बाद है राजबाली, राजबाली, ठीक है। मिजोरम के अंदर आपको जो है एक टाइगर रिजर्व देखने को मिलेगा, वो है डंपा टाइगर रिजर्व, डंपा टाइगर रिजर्व। ये सारी सारी बातें क्या करनी है, यू आर सपोज टू रिमेंबर ऑल दिस फैक्ट्स। नाउ मूविंग टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, दैट इज द क्वेश्चन नंबर 5। इसमें बोला जा रहा है विच ऑफ द फॉलोइंग एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस लॉन्चेस फंड रेजिंग कैंपेन, एंड योर ऑप्शन आर आई आई टी दिल्ली, ऑप्शन बी इज आई आई टी बॉम्बे, ऑप्शन सी इज आई आई टी मंडी, एंड द ऑप्शन डी इज आई आई टी रोपड़, राइट। सो द राइट आंसर इज द ऑप्शन बी, दैट इज द आई आई टी बॉम्बे। नाउ मूविंग टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 6, राइट। विच ऑफ द फॉलोइंग पर्सनैलिटी नोन एज टैंक मैन, राइट, और आपके ऑप्शन है बसंत कुमार महापात्र, बी इज बंसी कॉल, सी इज अख्तर अली, एंड द डी इज पॉल क्रूजर, राइट। सो द राइट आंसर इज द ऑप्शन ए, दैट इज बसंत कुमार महापात्र, ठीक है जी, बसंत कुमार महापात्र। रिसेंटली ही हैज बीन पास्ड अवे, सो दैट्स व्हाई ही वाज इन द न्यूज, एंड ही इज नोन बाय द नेम टैंक मैन, राइट, बाय द नेम टैंक मैन। तो ये चीज आपको क्या करनी है, याद रखनी है। नाउ मूविंग टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 7, ठीक है जी। क्वेश्चन नंबर 7 जो है ये क्या बोलता है, कंचोथ, राइट, फेस्टिवल जो है इट इज सेलिब्रेटेड इन विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेट और द यूनियन टेरिटरी, एंड योर ऑप्शंस आर ऑप्शन ए इज
New Delhi, option B is Chandigarh, option C is Jammu and Kashmir, and the option D is Punjab. So the right answer is the option C, that is Jammu and Kashmir, right? Jammu and Kashmir. Now moving to the next question, question number 8. Okay, so who has won? Okay, so who has won Century Lifetime Service Award for the year 2020? And your options are Dr. V. Sina. Okay, option B is S. Theodore Bhaskaran. Option C is Prasanta Deora. And the option D is Narendra Lathur. So the right answer is the option B, that is Mr. Bhaskaran. He has won the Century Lifetime Service Award for the year 2020. Now moving to the question number 9. Okay, question number 9. ICICI Lombard partners with which of the following e-commerce company to offer HospiCash insurance, right? So the aapke options hai, option A is Amazon, option B is Mitra, option C is Flipkart, and option D is Snapdeal. So the right answer is the option C, that Flipkart. And who is the CEO of Flipkart? And his name is Kalyan Krishnamurthy, right? Kalyan Krishnamurthy. Okay, and recently Andy Jassy, he became the CEO of Amazon. Right? Ye aapko cheez yaad rakhni hai. Mitra ke CEO kaun hai? Ye hai Amar Nagaram, right? Amar Nagaram. Theek hai. Okay. Now moving to the next question. That is the question number 10. Which of the following minister participated in the 11th IEA-IEF OPEC symposium on energy outlook? And your options is Gajendra Singh Rawat, option B is Nitin Gadkari, option C is Dharmendra Pradhan, and the option D is Piyush Goyal. So the right answer is the option C, that is the Dharmendra Pradhan, right? Okay, so this is how this video comes to an end. And if you feel worth to share this lecture with your friends, then you can. And till then, thank you so much.